जी अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी दोस्तों, क्या हाल चाल है जी? सारे भाई ठीक ठाक है। लो प्यारे भाइयों, प्योर तेज़ खूनी आंखों का जोड़ा कमगर, ठीक है जी। शौक कर ले, मैं शौक करवाता हूँ भाइयों को आंखों पर पल्ले का। याद करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह, ऐसी लाजवाब तेज़ आंखें हैं इनकी। ये नरमा दी है, जिस भाई की समझ में आए मेरे साथ रब्ता कर ले। लोकेशन लाहौर शहर कारगो आल पाकिस्तान हो जाएगा। पकड़ के भाइयों को मैं शौक करवाता हूँ। तेज़ लाल आँख का जोड़ा ये जी। प्यारे भाई, ये आंखें का शौक कर लें आप जी। प्यारे भाई, ये आँख का शौक करें आप, ठीक है। ये आँख देख रहे हैं आप, और ये पर देखें माशाल्लाह से इसका कैसा आउट क्लास स्टैंडर्ड का इसका पल्ला है, सही है। तो ये पंजों का शौक करें आप इसके। आँख का मैं फिर करवा दूं भाइयों को शौक। देखें ज़रा कैसे तेज़ आँखें हैं, ये देखें ज़रा। ये शौक करें ज़रा, मादी का शौक कर रहे हैं। ये फीमेल है, ठीक है जी। प्योर तेज़ आंखों में, और पर देखें ज़रा मादी का। ये दुम है मेरे भाई, और ये पंजे। मैं छोड़ के जोड़ा शौक करवाता हूँ जी। ब्रदर, ये शौक करें ज़रा, ठीक है जी। जिस भाई की समझ में आए मेरे साथ रब्ता कर ले। लोकेशन लाहौर शहर कारगो आल पाकिस्तान मेरे भाई हो जाएंगे। कबूतरों का शौक करें आप माशाल्लाह। बड़े स्टैंडर्ड का ये जोड़ा है। पता चलता है कि वाकई कोई बला है अल्लाह के हुक्म से। ऐसे लाजवाब इनकी आंखें, पर पल्ले, हड्डी जोड़, हर तरफ से ये मुकम्मल है। और स्टैंड देखें इनका आप,